क्या आपके गले में अचानक से कफ और आवाज में बदलाव आया है या फिर सांस लेने में दिक्कत हो रही है? ये एक छोटी सी फॉरेन बॉडी वोकल कॉर्ड्स में अटकने की निशानी हो सकती है। आज आरएसवी ईएनटी हॉस्पिटल में ऐसे ही एक पेशेंट आए जिनके वोकल कॉर्ड्स में छोटी सी फॉरेन बॉडी अटक गई थी। ईएनटी स्पेशलिस्ट ने एंडोस्कोपिक प्रोसीजर से फॉरेन बॉडी रिमूव करके एयरवे को सेफ और क्लियर बना कर दिया। अगर आपको भी ये सिम्टम्स हैं तो तुरंत ईएनटी स्पेशलिस्ट से सलाह लें। थैंक यू।